सो हेलो गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल पिजन लवर वीडियो। आयो गाइस, सब बड़े होंगे भाइयों। तो भाई तो छत पाए थे, 11 बज रहे हैं। कबूतर उड़ाए थे भाई, फड़कती 3-4 फड़क रहे थे तो उड़ाए थे भाई। बारिश आ गई, देखो छत गीली हो रही है ये सारी, और गीली हो रही है भाई। कबूतर देखो कहाँ उड़ रहे हैं ये रे, चेक करो भाई ये रे, ये चक्कर मार रहे हैं भाई। उसी भाई के भी हैं जिस भाई से उड़ाना है, तो उसके कबूतर है इसमें यार। देखो कबूतर इधर को आएंगे तो दिखेंगे कैमरे में। देखो भाई ये आए भाई। अभी बारिश हो गई थी, उड़ गए थे सारे, चैटी से खड़े हो गए थे, पर अब तो ये रहे भाई, लंबी लंबी कर रहे हैं ये बहुत। ये जा रहे हैं भाई, चेक करो भाई। उस बाइक में तो यूँ ज़्यादा से लग रहा है कि छत से ही जा रहे हैं। देखो कितने उड़ रहे हैं। बारिश का मौसम आप देख रहे हो सब कैसा हो रहा है। जो छत गीली हो ही रही है, तो मैंने छोटा सा इंटर शूट करा था आप सभी के लिए, तो आप सभी को दिखा दिए। शौक करो और कमेंट करके बताना कैसे उड़ रहा है कबूतर भाइयों। ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना। बाय बाय गाइस।